नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर विकास सिंघल है और मैं चंडीगढ़ में अपना होम्योपैथिक क्लिनिक चला रहा हूँ। दोस्तों, बड़े कॉमन टॉपिक है, इसीलिए हम आज ये वीडियो जो है अपना हिंदी भाषा में बना रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख सकें और समझ सकें। फ्रीक्वेंट कोल्ड, अक्सर ही खांसी जुकाम जल्दी हो जाना, गला जल्दी खराब हो जाना, गले में रेशे की शिकायत जल्दी हो जाना, नाक बहने लगना, आँख से पानी आना, ये बड़े कॉमन सिम्टम हैं जिसको कि हम लोग आम भाषा में क्या देते हैं, कोल्ड एंड कॉफ। हालांकि मेडिकली अगर मैं बात करूं तो इसको हम लोग नाम देते हैं कोराइजा एंड साइनोसाइटिस। तो माय फ्रेंड्स, आपने जो सिम्टम्स हैं उनको इग्नोर नहीं करना है। बड़े कॉमन सिम्टम्स होते हैं, जो डीप रूटेड प्रॉब्लम्स जन्म लेती हैं वो धीरे धीरे ही जन्म लेती हैं। और ये प्रॉब्लम एक फ्रीक्वेंट कफ एंड कोल्ड हो जाना, ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी तरफ हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अगर इसका बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट ना किया जाए और इसको सप्रेस कर दिया जाए कोई इंग्लिश मेडिसिन या एलोपैथिक मेडिसिन कन्वेंशनली लेकर के, तो बेसिकली क्या होता है इस केस में, जब ये इरप्शंस ये जो प्रॉब्लम्स हैं दब जाती हैं। सपोज आपको रनिंग नोज रहता है और अचानक से आप सिट्रिजिन ले लेते हैं और उससे वो ठीक हो जाता है, या स्नीजिंग हो रही है, ठीक हो रहा है, हमें लगता है कि वो ठीक हो रहा है। बेसिकली समटाइम्स इट में सप्रेस, और अंदर ही अंदर हमारी जो साइनस कैविटीज होती हैं वो साइनस कैविटीज उसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं और ये एक क्रोनिक साइनोसाइटिस का रूप ले लेती हैं। ऐसे ही गले की बात करें तो गले में खराश होना, खट्टी चीज़ खाने से गला थोड़ा सा खराब हो जाना, होर्सनेस ऑफ वॉइस, आवाज़ बैठ जाना, थोड़ा बहुत बुखार होना, टॉन्सिल थोड़े थोड़े बढ़ जाना, डायरेक्ट नहीं सही से ध्यान नहीं किया, बिकॉज वायरल और बैक्टीरियल दोनों ही तरह के इन्फेक्शन होते हैं। कई तरह के राइनो वायरस हैं, कोरोना वायरस हैं जो फ्रीक्वेंट कोल्ड जिनकी वजह से हो जाता है। कई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, स्टेफाइलोकोकल इन्फेक्शन, स्ट्रेप्टोकोकल इन्फेक्शन, सोर थ्रोट हो सकता है। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये छोटे छोटे इन्फेक्शंस हैं जिनको अगर ध्यान ना दिया जाए तो कई बार क्रोनिक टॉन्सिलाइटिस बन सकता है। बच्चों में एडिनोइड्स बड़ी कॉमन समस्या है। बड़ों में अगर हम बात करें तो स्नोरिंग एक बहुत बड़ी समस्या है जो यहीं से निकलती है। तो खर्राटे ज़्यादा आना, रात में नींद में खर्राटे ज़्यादा लेना, उस सभी के लिए होम्योपैथी में दवाइयाँ अवेलेबल हैं। माय फ्रेंड्स, दवाई देना मेरा पर्पस नहीं है क्लिनिक में, बिकॉज हम लोगों की बुक्स में लिखा हुआ है कि डॉक्टर शुड बिहेव लाइक अ प्रिजर्वर ऑफ हेल्थ। हमारा डिजीज को प्रिवेंट करने का जो मेथड है वो भी हमें पेशेंट को बताना जरूरी है। माय फ्रेंड्स, मैं अक्सर अपने वीडियोस में भी और क्लिनिक में जब भी मैं अपने पेशेंट्स को डील करता हूँ तो ये बात हमेशा क्लियर करता हूँ कि क्या खाना है क्या नहीं खाना, इसका ध्यान रखना है, क्या करना है क्या नहीं करना, इसका भी ध्यान रखना है, और किस सिचुएशन में आपने कितना स्ट्रेस लेना है इसको आपको थोड़ा सा प्लान करना चाहिए। तो माय फ्रेंड्स, कमिंग बैक टू द टॉपिक फ्रीक्वेंट कोल्ड्स, तो जैसा मैंने बताया इसमें हमारे डिफरेंट तरह के कोजेज हो सकते हैं, डिफरेंट तरह के सिम्टम्स हो सकते हैं, बट यू डोंट इग्नोर द सिम्टम्स, डोंट टेक लाइटली, बिकॉज समटाइम्स क्या होता है कि छोटी सी जो सिम्टम है, छोटा सा जो लक्षण है बीमारी का, अगर वो सही तरीके से उसको ट्रीट ना किया जाए तो वो बड़ी और गंभीर समस्या का रूप ले सकता है। सो माय फ्रेंड्स, जो हमारा इम्यून सिस्टम है, जहाँ पर ये वायरल इन्फेक्शंस और फ्रीक्वेंट कोल्ड्स का जो अटैक होता है वो हमारा इम्यून सिस्टम को ये अंदर से वीक कर देता है। एंड एट द सेम टाइम हम लोग एंटीबायोटिक्स लेकर के या कोई इस तरह की जो मेडिसिन रेडी टू रिमूव, आई शुड से, कि जो ओवर द ट्रेड काउंटर जो मेडिसिन केमिस्ट शॉप से अवेलेबल हैं वो हम लोग ले करके कई बार अपनी थोड़े समय के लिए तो अपनी बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन मैं एक बड़े छोटे से एग्जांपल के साथ आपको इसके साथ रिलेट करूंगा कि कुछ बच्चों में जो आस्थमेटिक प्रॉब्लम है वो एक्चुअल में आस्थमेटिक प्रॉब्लम एक दिन में नहीं डेवलप होती है। जब फ्रीक्वेंट कॉफ एंड कोल्ड पेशेंट को होता रहता है और टॉन्सिल्स की समस्या रहती है, कुछ इन्फेक्शंस की समस्या रहती है, समटाइम्स उसको निमोनिया हो गया है, तो उसके बाद उसको आस्थमेटिक इन्फेक्शन होने, आस्थमेटिक कंडीशन बनने का एक तरह से प्री डिस्पोजिशन हो जाता है बॉडी में। यानी वो जो बच्चा है वो प्रोन हो जाता है
कि उसको ये इन्फेक्शन हो जाएगा। माय फ्रेंड्स, हमारे पास मुझे याद है एक बहुत स्पेशल केस था, बिकॉज हम लोग ये वीडियो चंडीगढ़ में बना रहे हैं। एक कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से मेरे पास एक प्रोफेसर थे, वो अपनी बच्ची को लेकर के मेरे पास आए थे, और मुझे याद है बहुत अच्छे तरीके से, आज से तकरीबन कोई 1 साल पहले की बात है। जिस वक्त वो लेकर के आए थे तो चेस्ट वॉज फुली कंजेस्टेड, और इतना स्पूटम, इतना बलगम उसकी छाती में भरा हुआ था कि जब भी वो वोमिट करती थी तो शी वॉज वोमिटिंग जस्ट लाइक टोटल म्यूकस, एंड बड़ी प्रोजेक्टाइल वोमिटिंग्स थी और बड़ा कुछ था उस केस में। एंड जब वो मेरे पास लेकर के आए थे, वो इसलिए लेकर के आए थे कि अब डॉक्टर्स ने उसको आस्थलीन जो इनहेलर था, जो उसको पंप दे रहे थे, उसके बाद जो उसको हम लोग नेबुलाइज कर रहे थे बार बार, कहते हैं डॉक्टर्स ने अब जवाब दे दिया है कि शी विल नॉट बी एबल टू स्पेयर 1 or 2 डे। अभी जब कभी ऐसी सिचुएशन आती है तब पेशेंट अचानक से भागते हैं। लेकिन माय फ्रेंड्स, उस केस में भी जब मैंने हिस्ट्री के बारे में पता किया, थोड़ा सा हमने डिटेल्स पता की, तो यही चीज़ निकल के सामने आई कि फ्रीक्वेंट कॉफ एंड कोल्ड होता रहता था। तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें थोड़ा दवा दे करके और उसको दबा दिया, चलो ठीक हो गया, तो बच्चा भी आराम से सो गया सिट्रेजिन का सिरप देने से, और पेरेंट्स भी हैप्पी, डॉक्टर्स भी हैप्पी। बट माय फ्रेंड्स, दिस इज नॉट द ट्रीटमेंट। Here I may be wrong, if anyone watching this video belongs to allopathic system of medicine, he or she may criticize me, but my friends, this is the truth, this is the reality. Because if your disease is suppressed with some strong medication, then you will definitely you will have some one or the other problem. So frequent cough and cold, if suppressed, this will lead to asthmatic condition also. This may lead to asthmatic condition, and this may lead to sinusitis. This may lead to tonsillitis. This may lead to, I should specify here, this may lead to arthritis, because the bacteria giving us tonsillar infection, beta hemolytic streptococcal, this is the same bacteria giving rise to arthritis also. So if I will talk about homeopathy here, what basically homeopathy, in homeopathy what we do, basically we enhance the immunity of the patient. If patient is responding beautifully, and our immunomodulator medicines, immunocorrector medicines जो होती हैं, उनको हम लोग प्रॉपरली उसको आइडेंटिफाई करके पेशेंट के सिम्टम्स को जब हम देते हैं, तो पेशेंट ट्राइज टू, जैसे जैसे पेशेंट को दवाई दी जाती है उसके हिसाब से उसका जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग होता जाता है। तो रेसिस्टेंस पावर जब बढ़ जाएगा अंदर से, तो उसको बार बार से जो इन्फेक्शन हो रहा था वो होना बंद हो जाएगा। तो होम्योपैथी में हम लोग इस तरीके से हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं। समटाइम्स बहुत सारे पेशेंट्स आज भी इस तरह के सवाल लेकर के अपने साथ घूम रहे हैं कि क्या डॉक्टर साहब ये होम्योपैथी तो बड़ा स्लो रहेगा, पता नहीं, अभी जल्दी से मेरे को तो तुरंत आराम चाहिए था, इसलिए मैंने सिट्रीजिन सिरप बच्चे को दे दिया। माय फ्रेंड्स, मैं आपको ये चीज़ स्पेसिफाई करता हूँ, जो क्वालिफाइड होम्योपैथिक डॉक्टर है, आप अपने नियर बाई में उसके पास जाएं, संपर्क करें, क्लासिकल होम्योपैथ के पास आप संपर्क करें। आपको आपकी प्रॉब्लम जो है वो जितना जल्दी आपको एलोपैथी से रिलीफ होता है, उससे भी फास्ट, उससे भी कई गुना तेज़ी से आपके बच्चे को, आपके घर में जो भी पेशेंट इस तरह का है उसको रिलीफ हो जाएगा। कंडीशनली जो डॉक्टर है वो क्लासिकल होम्योपैथिक डॉक्टर होना चाहिए। अभी ये भी